अस्सलाम वालेकुम। और बच्चों, कैसे हैं आप सब? अल्लाह हम सबको सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। आज हम बना रहे हैं चिकन चीज़ कढ़ाई सहरी के लिए। तो आ जाएं आप भी हमारे साथ। तो ये हमने मसाले निकाले हैं, तो आ जाएं आप भी हमारे साथ खा सकते हैं। और ये आप रेसिपी नोट कर लें अच्छे से, तो ताकि आप भी बना सकते हैं। मैंने सोचा चलें अब नई रेसिपी आप लोगों को दे देते हैं एक। तो ये दही निकाला है और ये मसाले निकाले हैं, ये घी है, लहसुन अदरक लिया है, बाकी का सामान और दिखाते हैं आपको। और ये आ गई चिकन, तो इसके अंदर दिल भी हैं चिकन के। तो ये 1300 ग्राम चिकन है, बाकी का सामान कहाँ पर है। ये आ गया बटर, किया है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले घी आ गया, आपको जो दिखाया था। कढ़ाई में बना रहे हैं चिकन चीज़ कढ़ाई बन रही है। लहसुन अदरक का पेस्ट तो 2 टेबल स्पून भर के डाला है हमने। नहीं, नाराज़ होने वाली कौन सी बात है। चलें चिकन डाल देंगे हम इसके अंदर, कढ़ाई के अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें इसको अच्छे से भूनेंगे। अब चिकन चीज़ कढ़ाई बन रही है, तो कढ़ाई में ही बनेगी। आज बच्चों को मज़ा आएगा, कुछ इसको नया ट्राई करने को मिल रहा है। वैसे तो कढ़ाइयाँ खाते रहते हैं, बनती रहती है, तो हमने सोचा चलो आज अनहेल्दी खा लें। तो अब बस इसके अंदर 5 मिनट इसको लहसुन अदरक को भूनेंगे चिकन के साथ, फिर मसाले डालेंगे। तो ये देखिए चिकन के अंदर हमने बड़े बड़े पीस करवाए हैं चिकन के, तो ये अच्छे लगते हैं। तो पाकिस्तानी एक चैनल है, हम भी उसको देख के ट्राई कर रहे हैं। देखते हैं कैसी लगेगी, बच्चों को पसंद आएगी तो फिर इंशाल्लाह और आगे बनाएंगे। चलो इसको 2 मिनट के लिए इसको कवर कर देंगे। कवर हटाया, थोड़ी सी हरी मिर्ची डालेंगे इसके अंदर। अब इसमें बटर भी अभी शामिल कर देंगे, तो बटर की कोई खुशबू आनी चाहिए। आज दार कढ़ाई बन रही है। आज तो भाई पहली मर्तबा ये बन रही है हमारे घर में चिकन चीज़ कढ़ाई। तो बच्चे बस से एक्साइटेड हो रहे हैं इसको खाने के लिए। बस बन जाए और सहरी का फिर लुत्फ़ उठाएंगे इसमें सहरी का। अब ये डलेगा इसमें बटर। बटर को बोल देते हैं, चलिए भाई आ जाइए। ये आ गया बटर। आधा बटर डाला है, अभी आधा थोड़ी देर के बाद डलेगा। चलें आ जाएं, दही डलवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दही भी अपना पानी छोड़ेगा। झटपट से तैयार हो जाने वाली चिकन चीज़ कढ़ाई बन रही है। मज़ेदार लजीज चिकन कढ़ाई। चलें इसके मसाले आ गए हैं। कुटी लाल मिर्चें, नमक है, और कुटी काली मिर्चें हैं, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर। दही डाला था हमने, चूल्हा कम कर दिया था, चूल्हे की आग को। अब ये पूरा पानी दही का निकल आया है, इसको खुश्क करना है, तो तेज़ चूल्हा कर आए। अभी देखें कितना सारा है इसके अंदर पानी, अभी बचा है। कम तो हो गया है लेकिन फिर भी बचा है, और इसको पूरा ख़त्म होना। देखें इसके अंदर कढ़ाई के अंदर कश्ती चल रही है, कश्ती चलाना पड़ रही है, पानी खुश करना पड़ रहा है। चप्पू क्या बोलते हैं, चप्पू चलाना पड़ रहा है कश्ती के अंदर। संभाल के करो, छींटे आ रही हैं इसके अंदर, उड़ रहे हैं।
अगर आपको स्टीम चाहिए तो अपना मुँह यहाँ डाल सकते हो, फ्री की स्टीम मिल जाएगी। हाँ ये बात भी सही है। स्टीम लेने के लिए कॉलर नहीं जाना पड़ेगा, 2000 रुपये बच जाएंगे। हाँ इसी के अंदर स्टीम ले लो, जो स्टीम लेता है अच्छा तरीका है। चलें, थोड़ी सी चिकन बाकी है, भी गलेगी। चिकन गलने के लिए हमने आधा कप पानी डाला है। वैसे इसमें पानी डाल, और वैसे तो पानी डलता नहीं है, लेकिन तेज़ चूल्हा था तो इसका पानी ख़त्म हो गया। तो ये गलती हो गई, आप लोग मत करिएगा ऐसी, छोटी मोटी ऐसी गलतियाँ होती रहती हैं। वैसे तो चिकन गली हुई है, गल चुकी है, और हम ज़्यादा गली भी खाते हैं तो इसलिए हमने आधा कप पानी डाला है, तो इसलिए हमें और गलानी है। तो हम आप किचन में आ गए हैं। 2 घंटे हम सो गए थे, उस वक्त तो खाना नहीं था, तो अब सोचा अब चलें पूरा कर लेते हैं, टाइम सहरी का होने वाला है शुरू। तो ये जो बाकी का बटर रह गया था तो ये भी डालेंगे इसमें। चलें, ये क्रीम डल रही है इसमें, बस ऐसे ही रहता है, ये हल्का नहीं होता ज़्यादा। अब इसमें क्रीम डाल रहे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दबा दबा के सारी क्रीम निकाल दी जाएगी। अब ये चीज़ डल रही है, चीज़ का पैकेट खोला है हमने। अब इसको पराठे से पसंद है, पराठे खा लें, इसको नान चपाती के साथ खाना है उसको खा लें, इसको जो अच्छा लगे। सारी चीज़ डाल दी गई है। काफ़ी थी इसके अंदर, अभी दूसरा पैकेट खुलेगा। एक पैकेट डल चुका। बस माशाल्लाह से काफ़ी हैवी हो जाएगा ये खाना। आज की रेसिपी आप लोगों के लिए बहुत हैवी हो जाएगी। सबको मिक्स करेंगे, चूल्हा तेज़ करना पड़ेगा। चलो चीज़ कढ़ाई तैयार हो गई है बस। चीज़ कढ़ाई बन रही ना,